वीडियो को ऊपर मत करना अल्लाह के प्यारे बंदे। रात में सोते वक्त बस ये दुआ पढ़ लेना। ये दुआ इतनी ज्यादा ताकतवर है मेरे दोस्तों कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो भी सोते वक्त इस दुआ को पढ़ेगा, अगर उसके गुनाह समंदर के झाग के बराबर भी हो, अगर उसके गुनाह मिट्टी के कंकरियों के बराबर भी हो, अगर उसके गुनाह पूरी दुनिया के अंदर जितने झाड़ है उसके पत्तों के बराबर भी हो, अगर जितने कयामत तक दिन है उसके बराबर भी अगर उसके गुनाह हो, तो अल्लाह ताला उसके गुनाहों को माफ फरमा देंगे। वो दुआ है, अस्तगफिरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम व अतूबु